नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण आपका स्वागत करता हूं मेरे इस YouTube चैनल में। आज इस वीडियो में मैं आपको वायरल फीवर से छुटकारा पाने के कुछ घरेलू उपचार बताऊंगा और साथ ही साथ आपको वायरल फीवर के लक्षणों के बारे में भी पूरी जानकारी दूंगा। तो वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, बरसात के सीज़न के बाद वायरल बहुत तेज़ी से फैलता है। इससे बचने के लिए आप घर पर ही कुछ आसान उपाय कर सकते हैं। दोस्तों, मौसम में बदलाव का सबसे ज़्यादा असर सेहत पर पड़ता है। वायरल फीवर हमारे इम्यून सिस्टम को कमज़ोर कर देता है, जिसकी वजह से शरीर में इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से बढ़ता है। वायरल का संक्रमण बहुत तेज़ी से एक इंसान से दूसरे इंसान तक पहुंच जाता है। आइए जानते हैं वायरल फीवर के मुख्य लक्षण कौन कौन से हैं। दोस्तों, वायरल होने से शरीर में कुछ इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे कि गले में दर्द, खांसी, सिर दर्द, थकान, जोड़ों में दर्द, साथ ही उल्टी और दस्त का होना, आँखों का लाल होना और माथे का बहुत तेज गर्म होना। बड़ों के साथ यह वायरल फीवर बच्चों में भी बहुत तेज़ी से फैलता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कुछ घरेलू उपाय जिन्हें अपनाकर आप वायरल की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। पहला उपाय, हल्दी और सौंठ का पाउडर। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट गुण बुखार को ठीक करते हैं। 1 चम्मच काली मिर्च का चूर्ण, 1 छोटी चम्मच हल्दी का चूर्ण और 1 चम्मच सौंठ यानी अदरक के पाउडर को 1 कप पानी और हल्की सी चीनी डालकर गर्म कर लें। जब यह पानी उबलने के बाद आधा रह जाए तो इसे ठंडा करके पिएं। इससे वायरल फीवर से काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 2, तुलसी का इस्तेमाल करें। तुलसी में एंटीबायोटिक गुण होते हैं, जिससे शरीर के अंदर वायरस खत्म होते हैं। 1 चम्मच लौंग के चूर्ण और 10 से 15 तुलसी के ताज़ा पत्तों को 1 लीटर पानी में डालकर इतना उबालें जब तक यह सूख कर आधा ना रह जाए। इसके बाद इसे छानें और ठंडा करके हर 1 घंटे में पिएं। आपको वायरल से बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। तीसरा उपाय, धनिया की चाय। धनिया सेहत का धनी होता है, इसलिए यह वायरल बुखार जैसे कई रोगों को ख़त्म करता है। वायरल के बुखार को ख़त्म करने के लिए धनिया चाय बहुत ही असरदार साबित हो सकती है। चौथा उपाय, मेथी का पानी। आपके किचन में मेथी तो होती ही है। मेथी के दानों को 1 कप में भरकर इसे रात भर के लिए भिगो लें और सुबह के समय इसे छानकर हर 1 घंटे में पिएं। आपको वायरल फीवर की समस्या से बहुत ही जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। पांचवा उपाय, नींबू और शहद। नींबू का रस और शहद भी वायरल फीवर के असर को कम करते हैं। आप शहद और नींबू का रस का सेवन भी कर सकते हैं। इससे आपके वायरल फीवर की समस्या बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और साथ ही साथ नीचे दिए हुए बेल आइकन को भी दबा लें। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।